दोस्तों हमने गूगल मैप का यूज़ तो अपने लाइफ में कभी ना कभी तो ज़रूर किया होगा, लेकिन क्या आपको पता है गूगल मैप यूज़ करते वक्त जो इंस्ट्रक्शंस हमें दी जाती है, ये इंस्ट्रक्शंस कौन देता है? दोस्तों ये कोई और नहीं, ये महिला है जिसका नाम है कैरन जैकबसन, जो कि ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं। दोस्तों हम इन्हीं महिला की आवाज़ सुनते हैं, जो कि पेशे से एक सिंगर भी हैं। दोस्तों आपको क्या लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और भी ऐसी रोचक जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।